दोस्तों आज हमारी गड्डी निकल चुकी है नैनीहाल के लिए। तो ये वीडियो मैं पहले ही पोस्ट कर चुकी है, लेकिन मैं दोबारा से पोस्ट करी हूँ क्योंकि 4 बोतल वोडका, मेरा मतलब है मजाक। कुछ वीडियोस इसके रह गए थे तो मैंने इसमें ही एडिट कर दिए हैं वो। सुंदर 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 कूची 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 बाई। इसको एक बिस्किट दिलाओ यार। कितनी चीजें चाहिए तो ओए आंगों में बता गोलू टावर भी है। यही टावर दिखता है क्या वहाँ? पता नहीं। एक ही रोड है ना, मुड़ मुड़ के 3-4 दिख रही है। ये हैं चीड़ के पेड़। वेदर चेक करो वेदर। मेरा सबसे सुंदर भाई ये है कलाकार। नानजी वीडियो बन रही है, वीडियो बन रही है। लगे फोटो नहीं खींच रही हूँ, वीडियो बना रही हूँ। हाथ में पकड़े दीदी, देखो ये हो जाएगा। हाँ यार इसमें धनिया होता है ना, मजे आ जाते हैं। हाँ हरा धनिया। वही पीसा हुआ कहाँ है धनिया?